Hello everyone, welcome to the another lecture of environmental studies. Our course code is 22447. In this lecture we are going to see our unit outcome 5D. Our topic is social issues and environmental education. In that, our subtopic is sustainable development and environmental impact assessment. To satisfy our topic and subtopic, we are going to see our course outcome E, manage social issues and environmental ethics as lifelong learning. What we will learn today? Understand how to bring balance between development needs and environment protection. Role of EIA in environment protection. So here are our few agenda points. Development versus environment. Define sustainable development. Concept of EIA. Role of EIA in sustainable development. To say our agenda points, we are going to see the contents. Define sustainable development and role of EIA in sustainable development. And our learning objectives are economic aspect and social aspects. Role of EIA in sustainable development. In previous lecture, we see that this is a concept map. Need of development, environmental protection, economic development, social aspects, role of EIA, that is the sustainable development. So in the previous lecture, we see what is the exactly sustainable development, how we do not harm the environment, what is the importance of the sustainable development, what are the different resources of the sustainable development, how the economy will get developed by the sustainable development, and how and why it is important to maintain the balance between human and environment. So here is a sustainable development. We understand by an example how the economy, society and the environment are correlated to each other, and what is sustainability we saw in the previous lecture. And there are the three components of the sustainable development, that is economic growth, environmental protection and social issues, that is PPP, profit, planet and people. So in today's lecture we are going to see economic aspects related to the sustainable development. So first one is the profits, cost saving, economic growth, research and development, cost of underemployment, job growth, revenue contribution to GNP. So first start with the profits. How the sustainable development boost economy, how it gives more profit to the economy, to the country, to the human beings. जब भी हम कोई भी डेवलपमेंट करते, एक एग्जांपल के जरिए हम समझते हैं इसको. जब हमें कोई भी डेवलपमेंट करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है, और सबसे ज्यादा हमें ह्यूमन को किसकी रिक्वायरमेंट होती है, इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट होती है, पावर की रिक्वायरमेंट होती है. इलेक्ट्रिसिटी एक ऐसी पावर है जिसे हम किसी भी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं. जैसे कि अगर हम इलेक्ट्रिसिटी को हीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, मैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब जो चाहिए हमें उस एनर्जी में हम इलेक्ट्रिक एनर्जी को कन्वर्ट कर सकते हैं, और वो ट्रांसपोर्ट करने के लिए भी इजी है. तो उसी का हम एग्जांपल लेंगे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट और इकोनॉमिक एसेट का क्या रिलेशन. तो उसके लिए हम जो पहला एग्जांपल लिया था वही एग्जांपल लेते हैं. सपोज हमने क्या किया, एक थर्मल पावर प्लांट बिल्ड किया, और उस थर्मल पावर प्लांट को हम जो रॉ मटेरियल लगना है, जो इग्निशन के लिए, जो कंबशन के लिए जो हमें मटेरियल चाहिए, वो होता है कोल. जो कोल होता है हम सभी जानते हैं, उसकी वजह से एनवायरमेंट में पोल्यूशन होता है, उसका ट्रांसपोर्टेशन बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, उसके लिए हमें रेलवे ट्रक्स वगैरह यूज करने पड़ते हैं, और उसके सारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है, जैसे कि उसकी थर्मल एफिशिएंसी हो गई, वो भी बहुत कम होती है. तो बहुत सारे फैक्टर्स उसमें आ जाते हैं, और जो हमारा प्लांट है उसे रन करने के लिए हमें कंटिन्यूअसली कोल प्रोवाइड करना पड़ता है. तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारी इकोनॉमी डाउन हो जाती है. इकोनॉमी डाउन इन द मीन्स ऑफ
जो हमें यूनिट मिलता है इलेक्ट्रिसिटी का, उसके पीछे हम जितना भी स्पेंड करेंगे वो हो गया हमारा एक्सपेंडिचर, पावर प्लांट रन करने के लिए जो भी कॉस्ट आती है उसे हम बोलते हैं। और सिमिलर एग्जांपल लेते हैं कि हमने क्या कर दिया, एक सोलर प्लांट, एक सोलर प्लांट तैयार कर ले और उसकी वजह से हम क्या करते हैं, एनर्जी जनरेशन करते हैं। तो दोनों सिनेरियो में हम देख सकते हैं, जो थर्मल पावर प्लांट है और एक तरफ है हमारा सोलर पावर प्लांट। थर्मल पावर प्लांट का इनिशियल जो कॉस्ट होता है वो थोड़ा सा कम होता है और सोलर का ज्यादा होता है। लेकिन अगर हम रनिंग की बात करेंगे तो रनिंग कॉस्ट जो होता है थर्मल पावर प्लांट का वो बहुत ही हाई होता है, क्योंकि हमें उसके लिए कूल चाहिए, वाटर चाहिए और अदर बहुत सारे पैरामीटर्स उसमें इंक्लूड हो जाते हैं। लेकिन अगर हम सोलर के बारे में सोचेंगे तो जो रनिंग कॉस्ट है सोलर पावर प्लांट की वो बहुत ही कम होती है, बहुत ही कम। मतलब अगर ऑन ग्रिड प्लांट होगा तो हमें मेंटेनेंस भी करना नहीं पड़ता, क्योंकि उसकी वारंटी आती है 25 to 30 years, जो सोलर पैनल्स है उनकी वारंटी आती है। तो हम समझ सकते हैं कि ये हमारी इकोनॉमी में कैसे प्रॉफिट्स कर सकता है। और जो बड़े बड़े प्लांट होते हैं उनका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट 2 to 3 years ही होती है, मतलब 2 से 3 साल में वो हमें हमारे पूरा जो पैसा हमने इन्वेस्टमेंट के दिया है वो हमें रिटर्न मिल जाता है। और हमारा प्लांट जो रहता है वो 25 to 30 years तक वारंटी के साथ रहता है, मतलब हमें श्योरिटी होती है कि तब तक मुझे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ये हो गया प्रॉफिट की बात, अनदर हो गया कॉस्ट सेव। अब हम हमारे घर पे सोलर पैनल्स वगैरह लगाते हैं, अगर हमने 3 किलोवाट या 5 किलोवाट का सिस्टम लगाते हैं जो 2 से 5 लाख के बीच में आ जाएगा, जैसे 5 किलोवाट का सिस्टम, तो जो ई व्हीकल्स है या घर के सारे हाउस होल्ड से जो एप्लीकेशंस है वो हम सोलर एनर्जी पे रन कर सकते हैं। सो उसकी वजह से क्या होगा, हमारी कॉस्ट सेविंग हो जाएगी। जो फॉसिल फ्यूल से जैसे कि पेट्रोल डीजल या सीएनजी हो गए उस पर हम निर्भर रहते थे, वो हमें रहने की जरूरत नहीं, क्योंकि जो हमारी एनर्जी की डिमांड है, जो हमारी रिक्वायरमेंट है, वो हम डायरेक्टली सोलर के थ्रू एनर्जी जनरेट करके फुलफिल कर सकते। उसकी वजह से क्या हो जाएगा कि जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन है वो कम हो जाएगा और वैसे भी हमारी कॉस्ट सेविंग भी हो जाएगी। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, अभी जो कार्स है मार्केट में अवेलेबल है उनकी प्राइस थोड़ी सी ज्यादा है, क्योंकि अभी जो कार्स मार्केट में अवेलेबल है अभी एक छोटी स्केल पे, जब मास प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा तो धीरे धीरे उनकी वैल्यू भी कम होती दिखाई दे पड़ेगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर इज इकोनॉमिक ग्रोथ, हाउ द सस्टेनेबल डेवलपमेंट लीड्स टू द इकोनॉमिक ग्रोथ। तो इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होती है, पहले जो एग्जांपल में हमने देखा, अगर हमारा थर्मल पावर प्लांट है या कोई भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है उसके लिए हमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा करनी पड़ती है। वैसे हम देखें सोलर पावर प्लांट में रनिंग कॉस्ट हमारी जीरो है, एक बार सेटअप कर दिया तो सिर्फ उसका मेंटेनेंस भी कुछ नहीं, जीरो मेंटेनेंस होता है क्योंकि मूविंग पार्ट्स नहीं है तो मेंटेनेंस भी कम हो जाएगा। अगर हमने हमारे घर पे प्लांट एस्टेब्लिश किया है तो हमारे जो फॉसिल फ्यूल्स पे जो सेविंग जाती थी वो बच जाएंगी, धीरे धीरे वैसे ही हमारी इकोनॉमी ग्रोथ करती जाएगी। क्योंकि हम अभी देखते हैं कि मिडिल ईस्ट कंट्री, वहां से पूरा का पूरा जो क्रूड ऑयल इंडिया इंपोर्ट करता है, तो हमारे गवर्नमेंट का अप्रोक्सीमेटली 30% जो मनी है वो उनको दिया जाता है। अगर हम टोटली ई व्हीकल्स पे डिपेंड हो जाएंगे तो ये जो प्रॉब्लम्स है वो हमारी सॉल्व हो जाएगी। वैसे एवरेजली देखे तो हर एक आदमी दिन में अगर काम पे जाता है तो मिनिमम उसको 100 रुपए का पेट्रोल डीजल एवरेजली खर्चा तो आता है। अगर हम ई व्हीकल्स का इस्तेमाल करेंगे और ई व्हीकल्स से हम हमारी बाइक से कार से वो ड्राइव करेंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी से, तो हमारी जो कॉस्ट सेविंग, हम पर एवरेज कॉमन 100 रुपीज पकड़ रहे हैं तो महीने का 3,000 हो गया, एक साल का 36,000 रुपये हो गया, तो हम सेव कर सकते हैं। और वैसे हमने देखा कि 2 से 5 लाख के बीच में आता है तो हम 3-4 साल में हमारा प्लान टोटली रिकवर हो जाएगा, और बाकी बचे जो 20 साल है, 20-21 साल जो वारंटी पीरियड है उसके हम मजे ले सकते, मतलब हमारी इकोनॉमी भी ग्रो कर जाए। उसमें भी अब चांसेस क्या है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट।
अभी क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में क्या क्या रिसर्च चल रही है, जैसे पोल्यूशन कम करने की टेक्निक्स हो गई, साइंटिस्ट फाइंड आउट डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स टू रिड्यूस द पोल्यूशन, रिड्यूस द पोल्यूशंस, दैट्स व्हाई दे इंप्लीमेंट्स द फेरिस लॉज, फेरिस टेक्निक्स इन द इंडस्ट्री. There are another important parameters like government now starting to sell the BS6 vehicles. They are completely skipped BS5 and 4 vehicles. So those are some steps to sustainable development. Cost of underemployment, job growth, revenue contribution to GNP. So ये सारे important parameters हैं तो sustainable development की वजह से economic assets में हम देख सकते हैं. अब सोशल एसेट्स, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से सोशल एसेट्स में क्या फर्क है, क्या होता है सोशल एसेट, उसका क्या फायदा हमें हो सकता है. तो पहले हम देखते हैं स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, एजुकेशन, कम्युनिटी, एम्प्लॉयमेंट, इक्वल अपॉर्चुनिटी, सोशल जस्टिस पाया, इक्विटेबल रिसोर्सेस एलोकेशन, सोशल सर्विसेज सच एज एजुकेशन, हेल्थ एक्सेट्रा to all members of society, especially the most needy ones, gender equality, relative poverty, violent crimes per capita, health at risk, life expectancy. अगर हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट करते हैं तो उससे हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज हो जाता है. तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसे इंक्रीज होता है सबसे पहले देखते हैं. जैसे कि हम जानते हैं कि यूरोपियन कंट्री से एज कम्पेयर टू इंडिया दे हैव द हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. Why this happens? Because of sustainable development. This is not exactly directly connected to the sustainable development, but this is indirectly connected to sustainable development. And there is a one point which plays a major role. What is it? It is the population. When population is in the control, our standard of living definitely gets increases. How this is happens? Let's see by an example. Suppose take an example. Ram have 100 acres of land. Ram have 100 acres of land और उसे 5 बच्चे हुए. राम के पास 100 एकड़ जमीन है और उसे 5 बच्चे हुए. तो हर एक के हिस्से में कितनी जमीन आ जाएंगी? 20-20 एकड़ हर एक के हिस्से में जमीन आ जाएगी. फिर उनके 5 बच्चों को 2-2 बच्चे हो गए. फिर एक एक के हिस्से में कितनी आ जाएगी? 10-10 एकड़ आ जाएंगी. फिर उनमें से एक बड़ा बेटा है जिसके पास 10 एकड़ जमीन आ गई. फिर उसे 2 बच्चे हो गए, फिर 5 एकड़ जमीन आ गई. तो ऐसे हम एग्जांपल देख सकते हैं. हमारे जो इंडिया में ऐसे बहुत प्रॉब्लम थी 1947 से हम आगे देख सकते हैं कि हमारी 2 पीढ़ी 3 पीढ़ी पिछला कर हम देखेंगे तो उनको 5 बच्चे 7 बच्चे ऐसे होते थे. उसकी वजह से जो लैंड का जो हिस्सेदारी हो गई उसकी वजह से क्या हो गए, हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग धीरे धीरे कम हो रहा है. वैसे हम अगर हमारे यहाँ के फार्मर को यूरोपियन फार्मर से कंपेयर करते हैं तो वहां के फार्मर के पास 400 एकर्स 500 एकर्स इसी कॉमन जमीन होती है 400 500 एकर्स. लेकिन हम यहाँ पे देख सकते हैं अभी तो 5 एकड़ 7 एकड़ कम से ज्यादा हुए तो 10 एकड़ ओके जो लोग आते हैं उनके पास जमीन होती है. तो उसकी वजह से क्या होता है, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो इनकम ही कम हो जाता है तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी धीरे धीरे कम हो जाता है. और जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाता है उसकी उसकी वजह से क्या होता है, लैंड भी कम हो जाती है, डिमांड भी बढ़ जाती है. तो डेफिनेटली क्या होगा, महंगाई बढ़ जाएगी. महंगाई बढ़ जाएगी तो डेफिनेटली स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या हो जाएगा, कम तो हो जाएगा. तो ये सारे फैक्टर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पे काम करते हैं. दूसरा हो गया एजुकेशन एंड कम्युनिटी. जैसे ही पॉपुलेशन बढ़ता जाएगा तो एजुकेशन में भी प्रॉब्लम आ जाएगा, एजुकेशन सिस्टम पे लोड आ जाएगा, कम्युनिटी पे लोड आ जाएगा. ऐसा होता क्या है इस चीज में, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती है, जैसे कि हम सभी देखते हैं कि गवर्नमेंट जॉब्स की क्या प्रॉब्लम हो रही है, या फिर अनएम्प्लॉयमेंट रेट देख सकते हैं कि अभी सब बहुत सारे बच्चे इंजीनियर्स हो जाते हैं लेकिन उनको जॉब नहीं मिलती. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट? द रीजन बिहाइंड दैट इज द इंक्रीजिंग पॉपुलेशन. तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हो जाते हैं वो इस इश्यू पे काम करते हैं. दूसरा हाल होता है एम्प्लॉयमेंट. अगर पॉपुलेशन ही कम हो जाएगी तो एम्प्लॉयमेंट भी अच्छी रहेगी, एम्प्लॉयमेंट का कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा.
ये भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे डिपेंड करता है। अनदर वन इज इक्वल अपॉर्चुनिटी, सोशल जस्टिस। अगर पॉपुलेशन ही कम हो जाएगी आपकी तो अपॉर्चुनिटी भी आपको इक्वली तरीके से मिलेगी, उधर रिजर्वेशन का वगैरह कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा। जैसे हम यूरोपियन कंट्रीज में देखते हैं, देयर इज नो सच थिंग लाइक अ रिजर्वेशन। व्हाई? बिकॉज ऑफ द लोअर पॉपुलेशन, सोशल जस्टिस, ये सारी बातें होती है, क्योंकि वो आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट करते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हमें पता, हमने अभी पहले ही डिस्कस किया है कि व्हाट एग्जैक्टली सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सोशल सर्विसेज सच एज एजुकेशन, हेल्थ टू ऑल मेंबर्स ऑफ सोसाइटी, स्पेशली द मोस्ट नीडी वंस, जेंडर इक्वालिटी, रिलेटिव पॉवर्टी। अभी जैसे हमने देखा कि हमारे यहाँ क्या होगा, 100 एकड़ जमीन थी, तीसरे पीढ़ी के पास पहले पीढ़ी तक आते आते कितने बचे, 5 एकड़ बच गई। तो उससे क्या होता है कि जो पॉवर्टी है वो ज्यादा बढ़ जाती है। और यूरोपियन कंट्री में क्या हो गया, हर एक एक के बच्चा होता है तो उनके पास तो उतनी जमीन रह गई। अगर एक आदमी के पास 100 एकड़ जमीन है और एक के 5 एकड़ जमीन है, तो उसमें तो ट्रेमेंडस डिफरेंस हो गई उसके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में या बहुत सारे फैक्टर्स में। तो ये किस वजह से हो रहा है, इंक्रीज इन पॉपुलेशन इन इंडिया। एंड अगर आगे देख सकते हैं फॉलिंग ट्रेंड्स पर कैपिटा, अगर पॉवर्टी ज्यादा होती है, अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा होता है, तो वहां पे वॉयलेंस क्राइम हो जाते हैं। ओके, लोग सर्वाइव करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो ये सारी बातें कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का सोशल एस्पेक्ट पे क्या परिणाम, अगर हमने या हमारे पिछली पीढ़ी में पूरी जमीन ही बेच दी, रिसोर्स ही नहीं रहे यहाँ पे, तो हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। हम एजुकेशन नहीं कम्प्लीट कर पाएंगे, अगर एजुकेशन नहीं कंप्लीट हो जाएगा तो एम्प्लॉयमेंट रेट अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगी, अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, सोशल जस्टिस नहीं मिलेगा, इक्वलिटी नहीं मिलेगी, पॉवर्टी में रहेंगे, फिर क्राइम की तरफ बढ़ेंगे। तो ये सारे फैक्टर्स उसमें आ जाते हैं। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है टू कंट्रोल पॉपुलेशन, बिकॉज जो रिसोर्सेस है वो इंक्रीज नहीं होते, वो उतने ही रहते, मतलब धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। और जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी उनकी डिमांड्स बढ़ती जाएंगी, डिमांड्स बढ़ती जाएंगे तो प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। दैट्स व्हाई इन इंडिया द पॉवर्टी रेट, द अनएम्प्लॉयमेंट, द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज द ओनली रीजन बिहाइंड दैट इंक्रीज इन द पॉपुलेशन। यू कैन टेक योर एग्जांपल, हम देख सकते हैं जो हमारे दादा थे, जो पूर्वज थे, उनको कितने बच्चे थे, फिर उनके जो आगे की जो पीढ़ी है उनको कितने हो गए, हमारे पास 5 से 5 पीढ़ी पहले कितनी जमीन थी, आज कितनी है। तो ये सब हम कंपेयर करके देख सकते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या है, व्हाई यू आर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज, व्हाई यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग टू स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, व्हाई यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग एजुकेशन, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट अनएम्प्लॉयमेंट। सेम सिचुएशन हैपेंस इन द बिहार एंड उत्तर प्रदेश। व्हाई हैव व्हाट हैपेंड, बिकॉज ऑफ इंक्रीजिंग द पॉपुलेशन। उत्तर प्रदेश इन द टॉप, सेकंड ओनली टू महाराष्ट्र। जो जितने सारे बच्चे वो हो जाएंगे तो वहां पे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि जॉब भी नहीं रहेंगे, वहां पे काम भी नहीं मिलेगा, तो सारे उनको क्या करना पड़ता है कि दूसरे स्टेट में आना पड़ता है। तो ये सब की जगह की कंट्रोल द पॉपुलेशन, और ये कैसे लगता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जो जितना चाहिए हमें उतना ही मिलेगा, एक बच्चे से ही काम चल सकता है, 10 बच्चों की जरूरत है, तो ये सब वैसे काम करता है। तो नेक्स्ट देख सकते हैं हम रोल ऑफ ईआरए इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट। What is environmental impact assessment? Environment impact assessment or EIA can be defined as the study to predict the effect of the proposed activity or project on the environment. A decision-making tool, environmental impact assessment compares various alternatives for a project and seeks to identify the one which represents the best combination of economic and environmental cost and benefits. तो ये क्या होता है environmental impact assessment? उसमें हम क्या करते हैं, study करते हैं, predict करते हैं the effect of proposed activity project on the environment. जो अभी कुछ हो रहा है उसका environment पे क्या impact पड़ सकता है, उसके वजह से environment को क्या क्या हानि हो सकती है, environment में क्या क्या problems हो सकती है, उसे हम बोलते हैं environment impact assessment. वो एक टूल होता है जो कंपेयर करता है वेरियस अल्टरनेटिव फॉर द प्रोजेक्ट्स। मतलब सपोज हम प्रोसेस भी यूज करते हैं किसी एक पर्टिकुलर फैक्टर के लिए, तो उससे एनवायरमेंट पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा,
या दूसरा कोई जो टूल से पावर सोर्सेस से जो हम यूज करेंगे तो एनवायरमेंट में इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, तो उसमें से हम देख सकते हैं कि इकोनॉमी एनवायरमेंट कुछ कॉम्बिनेशन ऐसा बनाया जाए जैसे दोनों को भी फायदा मिल सके। तो इस तरह से काम करता है एनवायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट, और इसी तरह से उसे हम बोल सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हम देखते हैं कि हमें एनवायरमेंट का उतना ही ख्याल रखना है जितना हम हमारा खुद का रखते हैं, क्योंकि एनवायरमेंट रहेगा तो आने वाली फ्यूचर की जो जनरेशन से वो इजिली सस्टेन कर पाएगी, नहीं तो उन्हें हर एक बात में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। जैसे हम अनदर एग्जांपल और एक एग्जांपल से समझ सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग में क्या हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है कोस्टल और जो अंटार्कटिका आर्टिका, उसकी वजह से आइस मेल्ट होती जा रही है, जो लाखों हजारों सालों से वहां पे जो आइस मेल्ट हुई थी वो धीरे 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 पिघलना शुरू हो गई। उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो ओशियंस की लेवल है धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, तो ऐसे ही कंटिन्यू रहा और उधर की आइस पूरी की पूरी अगर पिघल गई तो जैसे हमारे इंडिया की जो हम सिटीज देख सकते हैं जैसे कि मुंबई हो गया, और जो कोस्टल सिटीज है वो पूरी के पूरी पानी में जा सकते हैं, तो आने वाली जनरेशन को क्या करना पड़ेगा, कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा उन बहुत सारी। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो हमें डेवलपमेंट करते समय ध्यान रखनी चाहिए। इफ सस्टेनेबिलिटी इज व्यूड एज प्रोडक्ट, EIA कैन बी सीन अ मेजरिंग टूल टू इवैल्यूएट इट्स यूजफुलनेस एंड डिसएडवांटेज और शॉर्टकमिंग्स। इफ सस्टेनेबिलिटी इज एन ऑब्जेक्टिव, EIA कुड बी वन इंपॉर्टेंट माइलस्टोन अक्रॉस द रूट टू फुलफिल द ऑब्जेक्टिव। EIA इंश्योर्स दैट एनी डेवलपमेंट मीट्स द नीड्स ऑफ द प्रेजेंट विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग द एबिलिटी ऑफ द फ्यूचर जनरेशन टू मीट देयर ओन नीड। मतलब हम सस्टेनेबिलिटी को किसी प्रोडक्ट की तरफ से देखते हैं, ओके? तो ये क्या करेगा, एक मेजरिंग टूल बन जाएगा, क्यों बताए है कि उसका फायदे कितने हैं, उसके डिसएडवांटेजेस कितने हैं, उसकी शॉर्टकमिंग्स कितने हैं। और दूसरी तरफ से हम देखें, अगर हम एक सस्टेनेबिलिटी को ऑब्जेक्ट की तरह देखते हैं तो एक इंपॉर्टेंट माइलस्टोन बन जाता है कि किसी भी ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए। रोल ऑफ EIA इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हम देखते हैं, EIA प्रोसेस कैन बी व्यूड एज एन एंडेवर टू आंसर अ बेसिक क्वेश्चन वेदर द आइडेंटिफाइड इंपैक्ट विल बी पॉजिटिव नेगेटिव और अडसेंट। मतलब जो हमारा EIA है उसे क्या फायदा, बेसिक क्या फायदा मिल सकता है, क्या इंपैक्ट हो जाएगा उसका, पॉजिटिव इंपैक्ट हो जाएगा, नेगेटिव इंपैक्ट हो जाएगा, या बता नहीं सकते, अनसर्टन हो जाएगा। तो उसका सिंपल आंसर है, प्रिवेंशन इज बेटर है क्योर। मतलब होगा या नहीं होगा वो इम्पोर्टेंट नहीं, डेफिनेटली होगा ही, उसमें से कोई दो राय नहीं, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। पेन एंड एक्टिविटी राइजेस थ्रेट्स टू हार्म टू ह्यूमन हेल्थ और द एनवायरमेंट, प्री कॉशनरी मेजर्स शुड बी टेकन इवन इफ सम कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप्स आर नॉट फुली एस्टेब्लिश साइंटिफिकली। मतलब कोई भी ऐसी चीज या थ्रेट्स है जो एनवायरमेंट को हार्म करने, ह्यूमन हेल्थ को एनवायरमेंट को हार्म करने की प्रैक्टिसेस करता है, तो हमें क्वेश्चंस प्रिकॉशंस लेने चाहिए, उसकी बहुत जरूरत है। और फॉर द मदर अर्थ वांट्स टू, धरती अभी इतना ही कहना चाहती है कि टॉप पोल्यूशन प्लीज सेव मी, बिकॉज ऑफ एन नंबर ऑफ पोल्यूशंस we can see the different changes happens into the earth, like the climate change, ocean water level increment, air pollution, noise pollution, land pollution. Because of that, the seasons get disturbed. We can see the different thunderstorms, cyclones we have seen in recent years. So there is only one way to stop the pollution, to save the. Here we can see what we study: primary pollutants, secondary pollutants on human health effects. We can saw in this lecture. So here we can stop. Thank you all. Have a nice day. Thanks for watching this lecture.